अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है साउंड्स ऑफ वावल्स, यानी वावल्स की आवाज़ें। तो हम देखते हैं कि वावल्स क्या हैं, वावल्स कौन कौन से हैं। स्टूडेंट्स, ए, ई, आई, ओ, यू, इन 5 को वावल्स कहा जाता है। और आज हम देखेंगे कि ये ए, ई, आई, ओ, यू ये साउंड्स या आवाज़ें कैसे देते हैं। तो इनमें सबसे पहले आता है ए जो है ए अलिफ, ये अलिफ मत आ, आइन और ए की आवाज़ देता है। ए अलिफ, ये अलिफ मत आ, आइन और ये की आवाज़ देता है। अब हम देखते हैं कि ये की आवाज़ कैसे देता है। पहला पॉइंट है, अगर ए के बाद आर हो तो ये की आवाज़ देगा। अगर ए के बाद आर हो तो ये की आवाज़ देगा। जैसा केयर, ए के बाद आर आया ना, केयर, डेयर, स्टेयर, ए के बाद आर हैं तो यहाँ पर उन्होंने ये का आवाज़ दिया। नेक्स्ट पॉइंट है, ये अलिफ मत आ की भी आवाज़ देता है। जैसा वार, जंग को कहते हैं। वाल, जार, ठीक है। थर्ड पॉइंट है, ये ए की भी आवाज़ देता है। ये ए की भी आवाज़ देता है। जैसा एट, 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 बेन, मैंगो, ठीक है। एट, बेन, मैंगो। नेक्स्ट है ई जो है ए और ई की आवाज़ देता है। ई, ए और ई की आवाज़ देता है। सबसे पहला पॉइंट है, अगर ई किसी लफ्ज़ के आखिर में आए, अगर ई किसी लफ्ज़ के आखिर में आए तो ई नहीं पढ़ा जाएगा, ठीक है। अगर ई किसी लफ्ज़ के आखिर में आए तो ई नहीं पढ़ा जाएगा। जैसा कि नेम, ये ई लास्ट में आया है ना, तो हम ई को नहीं पढ़ेंगे, हम नेम ही नहीं कहेंगे, हम नेम कहेंगे। ई साइलेंट होगा। ई जो है अपना आवाज़ खो देगा अगर किसी वर्ड के आखिर में आए। फायर, यहाँ पर ई लास्ट में आया है तो ई हम नहीं पढ़ेंगे, हम फायर नहीं कहेंगे, हम फायर कहेंगे। स्टोर, स्टोर में ई लास्ट में आया है तो हम स्टोरी नहीं कहेंगे, हम स्टोर बोलेंगे, ठीक है। अगर ई किसी लफ्ज़ के आखिर में आए तो ई अपना आवाज़ खो देगा, यानी ई नहीं पढ़ा जाएगा। जैसा कि नेम, फायर, स्टोर, ऐसे और भी बहुत से वर्ड्स हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि ये ए की भी आवाज़ देता है। वो कैसे? जैसा वेल, वेल, नेट, एग, ठीक है। ई जो है ये ए की भी आवाज़ देता है। जैसा वेल, नेट, एग। अब थर्ड और लास्ट पॉइंट है, ये ई की भी आवाज़ देता है, ठीक है। ये ई की आवाज़ देता है। जैसा सी, टीथ, हील, ठीक है।
ई की भी आवाज़ देता है, जैसे सी, टीथ, हील वगैरह। आई, नेक्स्ट है आई जो है ये ई, आई, ए और ज़ेर की साउंड्स आवाज़ देता है। ठीक है, आई, ई, आई, ए और ज़ेर की आवाज़ देता है। अब हम देखते हैं कि ये ई की आवाज़ कहाँ पे देता है। ठीक है, ई जैसा इल, ठीक है, शिप, सीयू वगैरह, इल, शिप, सीयू वगैरह। आई ई की आवाज़ भी देता है। ठीक है, आई ई की आवाज़ भी देता है, जैसा कि आइस, आयरन, लाइट, आइस, आयरन, लाइट। नेक्स्ट है आई जो है ये ज़ेर की आवाज़ भी देता है। ठीक है, आई ज़ेर की आवाज़ भी देता है, जैसा टिप, जिप, पिन। ठीक है, नेक्स्ट है ओ की आवाज़ें। ओ जो हैं ये ओ, आओ, अलिफ मत आ और पेश की आवाज़ देता है। हाँ, अब हम देखते हैं कि ओ की आवाज़ कहाँ पे देता है। ओ की आवाज़ जैसा कि ऑरेंज, ठीक है ना, ओपन, सॉफ्ट वगैरह। ठीक है, अब हम देखते हैं कि आओ की आवाज़ कहाँ देता है। आओ की आवाज़ें जैसा हाउ, नाउ, वाओ, हाउ, नाउ, वाओ। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है ये अलिफ मत आ की भी आवाज़ देता है। ओ अलिफ मत आ की भी आवाज़ देता है, जैसा कि नॉट, ड्रॉप, टॉप। ठीक है, ओ अलिफ मत आ की भी आवाज़ देता है, जैसे कि मिसाल तौर पर नॉट, ड्रॉप, टॉप वगैरह। अब नेक्स्ट पॉइंट है कि ओ पेश की भी आवाज़ देता है। ओ पेश की भी आवाज़ देता है। अब ये पेश की आवाज़ कैसे देता है? पेश की आवाज़ डबल ओ होने की सूरत में पेश की आवाज़ देता है। ठीक है, डबल ओ होने की सूरत में पेश की आवाज़ देता है, जैसा कि गुड। ठीक है ना, लुक, गुड, लुक, कुक वगैरह। ओ पेश की भी आवाज़ देता है, गुड, लुक, कुक। मैंने बोला था ना पहले कि डबल ओ होने की सूरत में, जहाँ पे भी डबल ओ आएंगे तो वहाँ पर पेश पढ़ा जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट है यू। यू जो है अलिफ ज़र आ, पेश, ज़बर और यू की आवाज़ देता है। यू ज़बर, पेश और अलिफ ज़बर की आवाज़ देता है। अलिफ ज़बर की कैसे? जैसा फन, ठीक है ना, फन, FUN, फन। अप, अस। नेक्स्ट पॉइंट है
ये पेश की आवाज़ देता है, यूं पेश की आवाज़ भी देता है, जैसा कि पुश, पुट, बुल। ठीक है, यूं पेश की आवाज़ देता है जैसा पुश, पुट, बुल। और नेक्स्ट पॉइंट है कि यूं ज़बर की आवाज़ देता है, यूं ज़बर की आवाज़ देता है जैसा बट, शट, कट। ठीक है, और लास्ट पॉइंट है कि यूं की आवाज़ देता है, यूं की आवाज़ भी देता है जैसे यूं, ड्यूटी, यूनाइटेड वगैरह। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि आपको हमारे हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।